अगर आपको बहुत लंबे समय से खांसी है और अब खांसी के साथ साथ आपको बुखार भी आने लगा है, तो हो सकता है आपको ट्यूबरक्लोसिस की शिकायत हो। तो इसमें आप बहुत ज़्यादा दवाइयाँ अब ना खाएं, दवाई खाना बंद करें, क्योंकि अगर आप लगातार दवाई खाते रहेंगे तो आपको उससे कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। अगर ट्यूबरक्लोसिस हुआ तो सिर्फ आपके शरीर को वो दवाइयाँ लगातार नुकसान ही देंगी। इसलिए बेहतर है आप तुरंत ही अपनी एक चेस्ट का एक्सरे कराएं। चेस्ट एक्सरे के बाद एक अपना स्पुटम टेस्ट कराएं। इन दोनों की जांच से ही आपको पता पड़ सकती है कि आपको ट्यूबरक्लोसिस है या नहीं। अगर ट्यूबरक्लोसिस होगा तो आप उसका ही ट्रीटमेंट लें, आपकी खांसी भी सही हो जाएगी और आप भी पूरी तरीके से स्वस्थ होते चले जाएंगे। धन्यवाद दोस्तों।